Hey guys, welcome back. Welcome back. Excuse welcome me. Back. System. This should only give it away. Kiski baat hone wali hai. Yo. Yo. Jo jo. Again, jo aaj jiski request aayi hai, the track that we're about to play. The set. I think the set that we're about to, I've already seen it. What? We're talking about Akash Gupta. So first, let's give like the basics first. Akash Gupta ki baat ho rahi hai. Hello, sister. That should have given it away completely. And it's the stand-up comedy set that we are today, you know, going to react to. It's called Delhi Metro. And Jojo has not seen it. And Jojo will sit down and see it. And I will give second reaction. Ki second time equally funny tha? Ya, aime hi ho gaya tha. Only first time was funny. Okay, done. It was very much requested in DMs and all. And... by the way, I lived in Delhi for 2 years and I never took the metro just because I was new to Delhi and I was just scared. So, but everyone told me if I want to get to Noida and other places fastest and most convenient, use the metro. But I was like, no. And Jojo thought, lekin Noida jayega kaun? Chodo. Oh no. Hello, my office was in Noida. Work was in Noida. Every day. So I would drive. I would do a 2 hour back and forth. Ooh. But just because I felt safer, not to say Delhi Metro is not safe. There's none of that. It's just me and my strange to a new city thing. And I got made fun of enough by my team and everyone. Just like, anyway. So I was very curious to see Delhi Metro. See, after we had seen Sarojini Nagar last time, it was a little impossible not to then just attack all his videos. You know, bahut dumb lagta hai to not watch. So it's hats so off to you, Jojo, for not watching. I know. Mere mein itni himmat nahi thi. Maine ek jagah se shuru kiya. Maine fir uske baad sab kuch dekh liya. You have binged, na? Bloody. Completely. I didn't want to, but I also wasn't pressing stop. It just kept playing one to another. I said, main kuch nahi kar rahi hu. Duniya mujhe dikhana chahti hai. Main kya karu? So like, I just didn't stop it. So you have no control. You have no control. Look at me. And see, how would I then be able to tell you that the second time around when you watch it, will it still be funny or not? Wo bhi to koi hona chahiye na kehne ke liye, batane ke liye. So that's where I come in. Chalo, let's get to this. Done. And let's fire Delhi Metro. It's cute. Okay. Oh, sorry. One, two, three, play. मैं दिल्ली से हूँ. दिल्ली में ना मैं दिल्ली मेट्रो में बहुत घूमता हूँ. तो recently मेरे साथ पता क्या हुआ? मैं ट्रेन के अंदर था. ट्रेन एक प्लेटफॉर्म पे रुकी. दरवाजे खुले. जैसे दरवाजे बंद होने वाले थे ना, बाहर से एक बुड्ढे अंकल भागते हैं और उन्होंने ऐसे बोलना शुरू कर दिया मुझे. बेटे गुड़गांव जाएगी? गुड़गांव? अरे गुड़गांव, गुड़गांव, अरे निकल जाएगी यार, जल्दी बताओ गुड़गांव, गुड़गांव. मैं हाँ यार. ट्रेन नोएडा जा रही थी. वो अंकल ने इतना प्रेशर बनाया, मैं मना ही नहीं कर पाया उनको. मैंने कहा इनको 2 घंटा उल्टा भेज देते हैं, ठीक है. इनको मना किया, यही हार्ट अटैक है, यही मरवरा जाएंगे ये, क्योंकि रिजेक्शन सह नहीं पाएंगे जिस तरह का एटीट्यूड मुझे दिखा रहे हैं अंकल. ना सुनने के मूड में आए नहीं थे वो अंकल. वो थोड़ा और गुड़गांव गुड़गांव करते ना, लोगों ने निकल जाता. अंकल नोएडा जा रही है, पर आप ले जाओ गुड़गांव यार. आपको कष्ट नहीं देखा जा रहा हमसे, प्लीज इतना प्रेशर मत डालो यार. अरे उस टाइम वो कुछ भी बोलते, मैं हाँ बोल देता यार. सुनो, मेरी बेटी शादी करोगे? मांग ली क्या? मांग ली. हाँ अंकल. शनि मेरा भी भारी है, दोनों मिलके मनुष्यत फैलाएंगे. पर आपको मना नहीं करेंगे अंकल. फिर मैं ट्रेन के अंदर घुसा तो ट्रेन में ना किसी ने उल्टी कर रखी थी. ओह नो. एग्जैक्टली, मेरा भी यही रिएक्शन था कि क्यों, मतलब आई हाय यार. एक तो ना जो लोग मेट्रो में उल्टियां कर देते हैं ना, मेरे को ये संसार के सबसे ज्यादा सेल्फिश और मीन लोग लगते हैं. आप एक ऐसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में उल्टी कैसे कर सकते हो जिसके दरवाजे हर 3 मिनट में खुलते हैं? क्योंकि जब आपको उल्टी आती है, आपको 10 मिनट पहले पता चल जाता है. लेकिन आपकी तबीयत खराब होने लग जाती है, आपको फील होने लग जाता है, तो उतर जाओ ना. ऐसे तो किसी को उल्टी नहीं है ना, कोई दिल्ली मेट्रो में घूम रहा है, भाई साहब काफी ठंड हो गया दिल्ली में आजकल, मैं करोल बाग जा रहा. एक सेकंड, सॉरी झटके से आती है, पता नहीं चलता मुझे. क्या कह रहे थे? हाँ करोल बाग में मेरा ना दुकान का एक खत्म नहीं हुई. ओह दैट वाज टफ. लाइक इंसान को छींक आती है तो भी 5 सेकंड पहले हो जाता है. इनको एक एक लीटर उल्टी आ रही है, इनको हिंट नहीं आ रहा है हमें उतर जाना चाहिए. इन्होंने चैलेंज ले लिया, 1 लीटर इतना रोक लेंगे, इतना तो कर लेते हैं हम दिल्ली वाले, 1 लीटर यहाँ तक आने का वेट करेंगे. यहाँ तक नॉर्मल उल्टी में एडवेंचर नहीं है ना यार, जब तक मुंह में 2 बूंदे नहीं आती मजा नहीं आता ना. आई नो इट्स ग्रोस बट आई लाइक इट.
मैं जब भी जो करता हूँ सारी ऑडियंस आया है छींची शुरू कर देती है, जिसमें से मोस्टली होती है लड़कियाँ। आई टेल यू व्हाई, लड़कियों की विजुअलाइजेशन पावर ही कुछ और होती है यार। आप उल्टी बोलो इनको टेस्ट आ जाता है। मेरी फ्रेंड है उसके सामने बोल दो उल्टी करी, आए हाय मेरे सामने उल्टी मत बोल मुझे आ ही जाएगी। ये कौन सी पावर था तुझमें? तुझे उल्टी सुनने से उल्टी आ जाती है? मुझे उल्टी करने के लिए बस को मनाली ले जाके घुमाना पड़ता है, टकीला में वोडका मिला के पीनी पड़ती है, तो मेरा उल्टी का माहौल बनता है। तुझे उल्टी सुनने से उल्टी आ जाती है? ठीक है फिर हॉर्नी हो जा। फिर ये लोग क्या करते हैं, उल्टी वाले ना उल्टी करते अगले स्टेशन पे उतर जाते हैं। अब अंदर बैठे सबका मूड खराब हो गया, और बहुत ऑब्वियस सी बात है यार, आपके सामने उल्टी करे तो मूड ही खराब होगा ना। लेकिन सब दिल्ली गुड़गांव नोएडा के हरामी लोग, दे लाइक हमारा मूड खराब हुआ हम सबका करेंगे। तो वो प्लान बनाते हैं, हम किसी को बताएंगे नहीं यहाँ क्या हो रखा है। और उस उल्टी के ऊपर हमेशा एक सीट खाली होती है, तो जब अगला स्टेशन आता है ना, जो लोग ट्रेन का वेट कर रहे होते हैं प्लेटफॉर्म पे, उनको तो नहीं पता अंदर उल्टी हो रखी है। जैसे ही ट्रेन आती है ना, उनकी खाली सीट पे नजर पड़ती है ना, आंखें फट जाती हैं। खाली सीट? 10 साल से नहीं देखी मेट्रो में खाली सीट यार मैंने, आज तो मजा आ जाएगा बैठ के जाएंगे यार। वो डेस्टिनेशन में इतना बह जाते कि वहां तक की जर्नी नहीं देख पाते कि क्या पार करके जाना है आपको। और जैसे दरवाजे खुलते हैं ना, जो अंदर बैठे होते हैं खुश हो जाते हैं, आ रहे आ रहे आ रहे, हंसना मत हंसना मत, आ रहे देख आंटी के साथ गिरेगा, समर सॉल्ट। और दिल्ली में लोग सीट के तरह भूखे उल्टियां पार करके चले जाते, पता भी नहीं चलता अरे भाई सीट, अरे 10 स्टेशन तक बैठे उसको पता ही नहीं पैरों में उल्टी लगी है उसे, और कोई बता भी नहीं रहा कि भाई साहब लगी है, एंजॉय करे, पैरों में उल्टी लगी उसके पुट्ठे के पैरों में उल्टी। परसों मैंने ना कपल देखा मेट्रो में दिल्ली में, ये वो कुछ लड़के नहीं होते जो अपनी गर्लफ्रेंड्स को लेकर एक्स्ट्रा पोजेसिव होते हैं कि इसको प्रोटेक्ट करना सिर्फ मेरा काम। ना दुनिया में कोई, ना ये खुद को प्रोटेक्ट कर सकती है, इसको सिर्फ मैं ही प्रोटेक्ट कर रहा हूं। बिना बात के बाउंसर के कैरेक्टर में घूमता रहता है ना ऐसे ऐसे। उसकी मेट्रो में एंट्री भी ऐसी हुई, दरवाजे खुले टिंग टिंग। आ जा, स्कैन ले लिया मैंने। एक दिन बड़ा सही हुआ, एक बंदा घुसा अंदर मेट्रो में, स्कैन ले रहा था, पीछे दरवाजे बंद हो गए, बंद ही रहेगी क्या? फोन नेक्स्ट स्टेशन। ये क्या करता है फिर ना, बंदी को दरवाजे पे खड़ा करता है और उसके अराउंड ना फोर्ट्रेस बना के खड़ा हो जाता है, पूरा वेट देके दरवाजे पे, कोई घूर ना ले मेरी बंदी को जान से मार दूंगा, बहुत कुत्ती चीज हूँ मैं। ये इतने कैरेक्टर में तो यही भूल जाता है अगले स्टेशन पे यही दरवाजा खुलने वाला है। हम बताना चाह रहे कि भाई साहब गिर जाओगे लगभग आ जाएगी, लेकिन इतना इंटिमिडेटिंग कैरेक्टर सबकी फटी पड़ी है। तो ट्रेन में अनाउंसमेंट हुई कि यात्री कृपया ध्यान दें, अगले स्टेशन पे दरवाजे दाईं ओर खुलेंगे। एंड वी लाइक भूतनी के सुन ले, तेरे लिए हो रही है अनाउंसमेंट, प्रोटीन के डब्बे खा के 250 किलो का हो गया है, बंदी 40 किलो की दबके मर जाएगी तेरे नीचे, ICU में हनीमून मना रहे होंगे। हेलो भाई साहब, हेलो हेलो। कुछ बड़े कंजर्वेटिव कपल्स होते हो, क्या करते हैं अपनी बंदी को ना मेट्रो के लेडीज कोच में भेजते हैं, खुद सेकंड कोच में जाता है, और दोनों डब्बों के इंटरसेक्शन पे मिलते हैं। वो एक मेट्रो का हिस्सा ऐसे से निकलता रहता जो हमेशा, भाई साहब इनका रोमांस यहीं तक सीमित रहता है, बड़े दिन हो गए बेबी क्या करना है आज, गोलगप्पे खाओगी हाँ या ना बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो, समझ नहीं आ रहा है। लेकिन एक कपल मैंने देखा था, ओहो वो तो मतलब वो फुली वो कपल ही कपल नहीं होते जो लगे पड़े हैं एक दूसरे में यार, कोजी कोजी एकदम, मतलब उनके रोमांस से मेट्रो में स्टीम बन रही है, वो शीशों पे होश जंगी है। मैंने भी हाथ लिया ऐसे टाइटैनिक कर दिया, मैं कहा फील बरकरार है। एक ऐसी ऐसी आवाज आ रही है, बेबी क्या कर रहे हो, क्या किस दे दो ना, अरे सब देख रहे हैं, प्लीज घर जा, तुम्हें कोई शर्म आ रही है, ये सब चल रहा है। लेकिन उनका मोटो ये था कि तुम हमें गद्दा दो हम तुम्हें बच्चा देंगे। अभी यहाँ ये सब चल रहा था, एक बुड्ढे अंकल है तब से इनको घूर के जज कर रहे होते हैं। कितनी गलत बात है यार, हमें तो कमरे में करने में शर्म आ जाती है यार, तो मेरे में घुसी जा रहे थे, एक पप्पी तो मेरे कंधे पे दे गया लड़का। फिर वो रैंडम लोगों को डिबेट बुलाते हैं, भाई साहब इधर आइए, आप भी फ्री खड़े हैं, ये मिलके बच्चों को जज करते हैं। देखा आपने क्या करते, कितनी गलत बात है, दे लिखा बहुत गलत बात है यार, रोज आधा घंटे करते हैं, आज 15 मिनट में उतर गए, हमने तो आगे तक का टोकन कटवाया हुआ है ना। कह रहे अंकल आप क्यों नाराज हो रहे हो, कह रहे यार मुझे गुड़गांव जाना था, किसी नोएडा की ट्रेन में बिठा रखे सुबह।
Nice. I like how they set up the punchline right at the start and then they come back to it. Yeah. I love that. Love that. Very nicely done. I must say, even the second time round, he's supremely funny. You know, because in the second time around, you know the crux of the joke. You already know the kahani he's about to tell. Some of it you've forgotten, but the moment he introduces it, yaad aa jata hai na ki acha haan ye wala joke hai abhi marne wala hai. But when you know the joke, he's still funny. He's so funny because of the delivery. Yeah. It's the words he uses and the timing of the way he says it. He's just very, very funny. Like, I'm glad I didn't wait. Like, matlab, main thoda se wait karke ek. Good, Jojo, you wait. I will watch everything. I will give secondary. No, don't watch anything. No, but can I just say that he said Bandi, the bodyguard boyfriend, was very funny, by the way. But so funny. But the twist at the end of everyone, that was like so funny, right? Yeah, but I have to say that this word Bandi is very Delhi, right? Because I had never heard it before I landed there, another one like Chowal. And that I was just discussing this with someone, that every place has their own, like... Yeah, I don't know. I think it's only a North thing. It's a very Delhi thing. This, you know, calling your girlfriend or your friend who's a girl, calling the girls Bandi. And I'm not sure I've seen that anywhere else. मुझे तो अब ये चीजें पता ही नहीं लगती हैं क्योंकि I have grown up hearing all this. तो मुझे वो, you know, that sense of separation from the word is not there. So I'm like, अच्छा, these things I get to know from you. कि अच्छा ऐसा भी होता है कि there are places and people who don't use these words. I'm like, अच्छा. I'm giving you the outsider's perspective because you don't realize when But I must say, Akash Gupta का जो, you know, his what is the word called? It's slipping out of my mind right now. The Instagram handle and his Twitter handle and like whatever name. It's so obvious, but it's still so funny. This Sky Gupta. It is, pata hai uska naam Akash hai, lekin like, you know, jab obvious jokes crack karte hai, because he's cracking it, it's making it sound so funny. Like, I love reading like even something so silly like that. His name always reminds me of Dil Chahta Hai Do. Akash. On that note, we will get to more of his stuff. Let us know, and hopefully Ms. Bhola would not have seen any other videos, or we don't know. Jo naya aayega, wo nahi dekha hoga. Oh, matlab you have seen everything, huh? You've exhausted everything. Abhi ke liye okay, bye na. Abhi kya? Okay, bye, chalo.